हेलो फ्रेंड्स, अगर फीवर छोटे बच्चे को है 10 ईयर्स, 9 ईयर, 10 ईयर, 11 ईयर्स, 12 ईयर्स, ठीक है, तो आप उसे स्विच 100 DT दे सकते हैं। ये देखिए स्विच 100 DT, ये टैबलेट आती है सिप्रोडॉक्सिन की। दिन में 2 बार का इसका डोज है 5 दिन के लिए। अगर 10 साल उम्र है तो डोज अपना हिसाब से पैरासीटामोल फार्मेसी से पता कर लीजिएगा। दिन में 3 दे सकते हैं, वेट के हिसाब, कितना वेट है, बॉडी वेट, ठीक है। और मॉन्टेक एलसी किट की टैबलेट आती है, किट मॉन्टेक एलसी किट, वो आप दे सकते हैं रात में 1 बार, सिर्फ 1 बार फीवर वाले के लिए, ठीक है। और कोई जानकारी के लिए मुझे लाइक करें, फॉलो करें और मेरे चैनल को फॉलो करें। थैंक यू।